दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि चार्ल्स ओसबोर्न नाम की एक अमेरिकी व्यक्ति को 69 साल की उम्र तक हिचकी लग रही थी। 1922 में जब ये 28 साल के थे तब एक दिन अचानक से इन्हें हिचकियां आई और इनके मरते तक ये साथ ही रही। 1990 में एक दिन इनकी हिचकियां बंद हुई और अगले ही दिन इनकी मौत हो गई। कितनी अजीब बात है ना ये। दोस्तों आपको ये चार्ल्स ओसबोर्न की हिचकी वाली बात कैसी लगी बताना जरूर, और ऐसी ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में।